दादी को प्यास लगती है तो वो मटके के पास बैठती है, लेकिन तेज गर्मी से मटका भी सूख जाता है और दादी को गुस्सा आ जाता है और वो कुएं में कूद जाती है, लेकिन तेज धूप से कुआं भी सूख जाता है तो दादी गुस्से में आंगन की छत तोड़ देती है। यह सब देखकर एक चिड़िया बादलों की टोकरी ले आती है। अब दादी मजे से उस छांव में रहती है और ठंडी हो जाती है, लेकिन चिड़िया उदास हो जाती है। फिर लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया